हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मारा फूड डायरीज। आज हम बनाने जा रहे हैं पिज़्ज़ा। और पिज़्ज़ा बनाने के लिए मेरे को चाहिए पिज़्ज़ा बेस। ये मैं लेकर आई हूँ पिज़्ज़ा बेस। आप चाहें तो ये पिज़्ज़ा बेस घर पे भी बना सकते हैं और वैसे ही इजीली मार्केट में अवेलेबल है। तो अब ये तवे पे मैंने पिज़्ज़ा बेस को रख दिया है और मैं इसे सेक रही हूँ हल्का सा, थोड़ी धीमी आंच पर। इसे अच्छे से हमें थोड़ा सा सेकना है, जलाना नहीं है, थोड़ा सेकना है। इस तरह से हमने पिज़्ज़ा को हल्का सा सेक लिया है दोनों तरफ से। अब हम गैस ऑन करेंगे और पैन में थोड़ा सा ऑयल लेंगे। अब हम इस पिज़्ज़ा को पेपर का फ्लेवर देंगे। थोड़ा सा ऑयल लेना है, हमें शैलो फ्राई करना है सब्जियों को। इसमें मैं डालूंगी ऑनियन मैंने देखिए आप थोड़े बड़े स्लाइस के लिए रखें, बड़े स्लाइस के ऑनियन। हल्का सा नमक, अब मैं इसमें डालने जा रही हूँ रेड कैप्सिकम, ग्रीन कैप्सिकम और येलो कैप्सिकम। देखिए आप किसका अच्छा कलर आया है इसका। इसको बस थोड़ा सा शैलो फ्राई करना है। पिज़्ज़ा बेस मेरा ऑलरेडी सिक चुका है अच्छे से। मैंने ये पैन लिया है। अब मैं इस पिज़्ज़ा को जो मैंने सेका है उसकी लेयर कर लूँगी। मैं सबसे पहली लेयर इमली की चटनी की दे रही हूँ, थोड़ी सी चिली सॉस, थोड़ा ग्रेटेड मोज़रेला चीज़। अब हम इस मसाले की लेयर करेंगे। और इसमें डालेंगे चीज़। चीज़ ज़्यादा या कम आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अब इसको ढक दीजिए, सिम पे रखिए 4 से 5 मिनट। और देखिए जब चीज़ मेल्ट हो जाए तभी सर्विंग के लिए तैयार है। जैसे कि आप देख सकते हैं चीज़ मेल्ट हो चुकी है और हमारा पिज़्ज़ा सर्विंग के लिए तैयार है। दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं और आप और रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो मेरे वीडियोस को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।